Good morning, students. I am Ashutosh and you are welcome to my online English classes. बच्चों, आज हम लेकर के आए हैं LSRW of English Sound of All. Sound of All. Sorry, डेट छूट गया है. Sound of all. All, A-double-L, all. All, A-double-L, A-L-L. इसकी आवाज़ आती है all. all भी बोल सकते हैं, लेकिन all आप बोले all. ठीक है, तो चलिए देखते हैं all लगे हुए शब्द, राइमिंग वर्ड्स और उनके मीनिंग्स. A-double-L, all. इसको पढ़ेंगे ऑल. आ के ऊपर चांद है. ऑल, ऑल, ऑल मीन्स सब. ऑल मीन्स सभी या सब. B-A-double-L, इसको पढ़ेंगे बॉल. आप देखें बी में आकार है और ऊपर चांद है. बॉल, बॉल मीन्स गेंद, क्रिकेट की गेंद. C-A-L-L, दिस इज call. C-A-double-L, call. call means बुलाना, पुकारना, जो भी बोले. call him, I want to have a call. F-A-L-L, इसको बोलेंगे fall. fall means गिरना. आपने सुना होगा rainfall, बारिश होना, है ना. waterfall, झरना. देखिए क्या होता है वाटरफॉल. ये वाटर फॉल, इसको पढ़ेंगे वाटर फॉल. वाटरफॉल मीन्स झरना. आगे है T-A-L-L, इसको पढ़ेंगे टॉल. टॉल मीन्स लंबा. ही इज अ टॉल मैन. M-A-L-L, इसको पढ़ेंगे मॉल. मॉल, मॉल क्या होती है? मॉल एक ऐसी दुकान होती है बड़ी वाली, जहाँ पे हर तरह की वस्तुएं, हर तरह के सामान आपको एक ही छत के नीचे उपलब्ध हो जाते हैं. जैसे आपका बोकारो में बोकारो मॉल, वो जो बिग बाजार टाइप का है. ठीक है, तो मॉल मीन्स बड़ी दुकान आप बोल सकते हैं. आगे है H-A-L-L, इसको पढ़ेंगे हॉल. ठीक है, हॉल. हॉल मीन्स एक ऐसा कमरा जिसमें बहुत बड़ी जगह हो, उसको बोलते हैं हॉल. मतलब स्पेसियस रूम इज कॉल्ड हॉल. हॉल मीन्स बड़ा कमरा. ओके. W-A-L-L, इसको पढ़ेंगे वॉल. वॉल मीन्स दीवार. हाँ, एक घर में कितनी दीवारें? 4 दीवारें. पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण 4 दीवारें होती हैं, है ना. तो वॉल, वॉल मीन्स दीवार. आगे है T-A-L-L, टॉल. टॉल 2 बार हो गया है, सॉरी, कोई बात नहीं. Tall, tall means लंबा, लंबी, whatever you can say. Okay. G-A-L-L, इसको पढ़ेंगे गॉल. नहीं सुना होगा आपने गॉल. ये गॉल क्या होती है? गॉल जो है, गॉल मीन्स पित्त. पित्त आप समझ पाए कि नहीं? हमारे शरीर में जो पाचन तंत्र है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, उसका एक हिस्सा होता है पित्त. ठीक है, जो कि लीवर से अटैच होता है ना. और वहाँ से निकलता है कुछ अल्कलाइन मटेरियल, जो कि भोजन को पचाने में हेल्प करता है. ठीक है, तो गॉल मीन्स पित्त. आपने सुना होगा गॉल ब्लैडर, पित्ताशय. ब्लैडर मीन्स थैला. तो पित्त का जो आशय है, जहाँ से पित्त रस निकलता है. तो कभी कभी जो लोग
ज़्यादा चर्बी वगैरह खाते हैं, सुबह सुबह तेल वगैरह ज़्यादा खाते हैं और शारीरिक परिश्रम कम करते हैं, उनके गॉल ब्लैडर में स्टोन, पत्थर हो जाता है, जिसको पथरी बोलते हैं। ठीक है, तो गॉल मीन्स पित्त। ठीक है, आगे चलते हैं। रिकॉल, दिस इज रिकॉल। रिकॉल मीन्स, कॉल मीन्स पुकारना, बुलाना, और रिकॉल मीन्स याद करना। हाँ, जैसे रिकॉल द प्रीवियस चैप्टर, पिछले चैप्टर को ध्यान में लाओ। ओके, तो और ये वाटरफॉल हो गया। तो बच्चों, ये था साउंड ऑफ ALL ऑल और पार्ट 22। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपने पढ़ना सीखा होगा, और जब भी मैं बोलूँ क्या होगा टॉल, तो आपको स्पेलिंग दिमाग में तुरंत आना चाहिए, गॉल स्पेलिंग तुरंत आना चाहिए, हॉल स्पेलिंग तुरंत आना चाहिए, और यदि मैं लिख दूँ WALL, तो आपके दिमाग में ये आना चाहिए कि इसका उच्चारण, इसका प्रोनाउंसिएशन कैसे होगा। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली कक्षा की अगली वीडियो में नए साउंड के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।